आज हम घर में बनाएंगे बर्गर, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे बर्गर बन को बीच से काट कर उसको मैंने बटर में थोड़ा सा सेक लिया है। फिर इसके बाद हम इस पर सॉस डालेंगे, कोई भी सॉस यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने लेटस डाला है, आप कैबेज भी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पे टिक्की डाला है, मैंने थोड़े से बॉइल्ड आलू का टिक्की बना लिया था। उसके बाद हम इस पर चीज़ स्लाइस रखेंगे, चीज़ स्लाइस नहीं है तो कोई बात नहीं। उसके बाद मैंने यहाँ पे खीरा डाला है और थोड़ा सा हम काला नमक डालेंगे ऊपर से। और उसके बाद हम इस पर टमाटर डालेंगे और कुछ अनियन रिंग्स डालेंगे। आप अगर कोई चटनी या सॉस है जो बहुत पसंद है आपको तो आप वो भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे मेयोनीज़ डाला है, आपके पास मेयोनीज़ नहीं है तो भी कोई बात नहीं। और ये हमारा बर्गर बन के बिल्कुल रेडी है। और जब तक मैं इसको फिनिश करती हूँ आप तब तक मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू।